जानते हैं वो कौन सी चीजें हैं जो शरीर से बलगम को कम कर सकती हैं। प्याज खाइए, यह भी बलगम को बाहर निकालने में मदद करता है। प्याज यानी कि अनियन कोल्ड को ठीक करता है, खांसी बुखार को ठीक करता है। इसके लिए आप एक प्याज को कद्दूकस कर लें, उसका जूस निकाल लें और 4 चम्मच जूस आधे गिलास पानी में घोलकर पी लें। ऐसा आप दिन में 2 दिन बाद कर सकते हैं। इसके अलावा कच्चा लहसुन खाइए। कच्चा लहसुन बलगम को पैदा करने से रोकता है और लहसुन वायरल इन्फेक्शन, बैक्टीरियल इन्फेक्शन और फंगल इन्फेक्शन को भी रोकता है। आपको सुबह खाली पेट 1 या 2 लहसुन की कच्ची कलियां खानी है। अगर आप ऐसे ना खा सकें तो लहसुन की कलियों को क्रश कर लें, साथ में 1 चम्मच शहद मिला लें और फिर खाएं। शहद का सेवन भी बलगम को खत्म करने के लिए अच्छा है।